लेकिन मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा मेरे साथ ऐसा होगा। क्या हो गया? खांसी हो रही है, जा ही नहीं रही यार, पता नहीं क्या हो गया। चल झूठा। तो मेडिकल से सिरप ले आओ ना जाके। ले आऊंगा यार, जब पैसे होंगे ना जाके सिरप ले आऊंगा, अभी पैसे नहीं है। क्यों? क्या हुई? रुको मैं दे रही हूँ, लेकिन जब सैलरी आएगी ना तो वापस कर देना। यार कुछ न कुछ तो गड़बड़ जरूर है। ठीक है ना, दे दूंगा। गजब टू बीवाज आदमी। ले लो। आता हूँ मैं अभी सिरप लेके। A few moments later. ए रुको, खांसी का सिरप लेने गए थे, ले आए? ले तो आया। दिखाओ। तू आ गया क्या? मम्मी रे, बाप रे। गजब टू बीवाज।